सिंध में एम डी कैट का इम्तहान एक मजाक बनकर रह गया है एक बार फिर लाखों तलबा का مستقبل दाव पर लगा दिया गया है हजारों तलबा ये शिकायत करते नजर आ रहे हैं कि एक तरफ तो पर्चा बेचा गया पेपर लीक आउट किया गया दूसरी तरफ सीटें बेची जा रही हैं कुछ कह रहे हैं कि पेपर आउट ऑफ सेलेबस है कुछ कह रहे हैं कि है। कराची की सीटें बेची जा रही हैं ऐसी सूरत हाल में एम क्यू एम ने इस सूरत हाल को टेकअप किया है और कायमा कमेटी बरए सेहत कौमी असम्बली में डॉक्टर निकत शकील और सबीन गौरी ने इस मसले को जुमे को टेकअप कर लिया है फरहान च इसी समय एम क्यू एम के जो एम एन ए उनको जिम्मेदारी लगाई गई है कि वो सिंध के वाइस चांसलर से मिलकर जहां पर एमडी कैट के एग्जाम हुए हैं वहां पर सूरत हाल का जायजा लें और हक जानने की कोशिश करें इस जिम्न में एम क्यू एम के सिंध असम्बली के अपोजिशन लीडर अली खुर्शैदी को यह जिम्मेदारी दी गई है कि वह सिंध में इस मसले को टेकअप करें वो तमाम स्टूडेंट्स और कंसर्न पेरेंट्स के जो इसके मुतासर हैं उनसे हम अपील करते हैं कि वह एम क्यू एम के दफातर से फौरी तौर पर रापता करके सबूत शवाहद एम क्यू एम के इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव के साथ शेयर करें ताकि सैनेट कौमी असम्बली सूबाई असम्बली और अगर जरूरत पड़ती है तो अदालतों के दरवाजे को खटखटाया कट जा सके एम क्यू एम इस सिलसिले में आपके शाना बशाना है और उन तमाम स्टूडेंट्स की आवाज बन रही है कि जिनका मुस्कबिल दाव पर लगा हुआ है इस जिमन में हमें आपकी मदद की जरूरत है कि सबूत ववायद हमारे साथ शेयर करें ताकि हम फौरी तौर पर इस मसले को बेहतर से बेहतर टेकअप कर सकें बहुत शुक्रिया